कोडीन कफ सिरप तस्करी से जुड़ी बड़ी खबर। फरार आरोपियों के खिलाफ एक और मामला दर्ज। शुभम जायसवाल, गौरव वरुण पर एक और केस। कोर्ट की अवहेलना पर एक और मुकदमा दर्ज हुआ है। एनबीडब्ल्यू जारी, भगौड़ा घोषित होने के बाद भी फरार। तो सुशांत गोल्फ सिटी थाने में एक और मामला दर्ज किया गया है। आरोपियों की संपत्ति कुर्की जब्त करने की तैयारी की जा रही है। तो बता दें कि अब तक 16 लोगों को पकड़कर जेल भेजा जा चुका है। तो अब तक 16 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, वो जेल जा चुके हैं। ऐसे में आपको बताते चले कि कोडीन कफ सिरप तस्करी से जुड़ी ये बड़ी खबर। फरार आरोपियों के खिलाफ एक और मामला दर्ज हुआ है।